बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है ज़ैद इकबाल दानिश और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल ZID इलेक्ट्रिकल बंटोर। हाँ तो नाज़रीन, अगर आप सिंगल फेज़ और 3 फेज़ मोटर वाइंडिंग के बारे में मालूमात हासिल करना चाहते हैं या सीखना समझना चाहते हैं, इसके अलावा VFD की सेटिंग, उसके अंदर कैसे पैरामीटर डाले जाते हैं, कैसे कम या ज़्यादा किए जाते हैं, VFD के अंदर कोई फॉल्ट आ जाए, कोई ख़राबी आ जाए, कोई नक्स कोई एरर आ जाए तो उसको कैसे हटाया कैसे मिटाया जाता है, सिंगल फेज़ और 3 फेज़ के प्रैक्टिकल अगर देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल का विज़िट करें। वहाँ पर काफ़ी आपको मुफीद वीडियोज़ देखने को, सीखने को, समझने को मिलेगी। इसके साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना